उसको पता नहीं होगा कि गेम में एक ऐसी भी शॉटगन थी जिसका कोई भी गन मुकाबला कर ही नहीं सकती। और तो और शॉटगन ने अपने टाइम में इतना ज्यादा क्रेज किया था कि उस गन को दबाने के लिए ग्रीना वालों ने 2021 में उसके साथ कुछ ऐसा कर दिया कि वो गन कभी दोबारा कम बैक ही नहीं कर पाई। आप लोग सोच रहे हैं कि भाई ऐसी कौन सी गन थी, तो रुको बताता हूँ। वीडियो से पहले इस लड़का देखे कोई भी स्पॉट नहीं करता, जो आता है वीडियो देखे चलना चाहता है तो प्लीज यार आज अपना भाई समझ के चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट के अंदर अपनी आईडी का लेवल जरूर बताना। गाइस वो वाली गन आती है M1040 जो पहले के टाइम में सबसे ज्यादा बेहतर